अगर आपको शदीद किस्म की खांसी हो, खांसी ख़त्म ना हो रही हो, खांसी कर कर के आपके सीने में दर्द होने लग गया हो, गले में दर्द होने लग गया हो, तो आप ये सिरप इस्तेमाल करें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? आज हम बात करने जा रहे हैं पल्मोनॉल सिरप के ऊपर, जो कि एक कफ सिरप है और ये हर किस्म की खांसी को मुकम्मल तौर पर ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल की जाता है। बहुत ही अच्छा सिरप है और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का रिज़ल्ट है। पल्मोनॉल सिरप जो कि CCL कंपनी का होता है और 120 ml में आता है, और इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस है 200 रुपये, जो कि आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगा। और ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का सिरप है और इसकी डोज़ क्या है ये भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा, और इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या है और किस तरह इस्तेमाल करने से इसका 100% रिज़ल्ट आता है। तो अगर आपको शदीद किस्म की खांसी हो, इस तरह की खांसी हो कि आपके मतलब खांसी कर कर के सीने में दर्द होने लग गया हो, पेट में दर्द होने लग गया हो, गले में दर्द होने लग गया हो और खांसी कर कर के सर में दर्द होने लग गया हो, तो आप ये सिरप इस्तेमाल करें। इससे आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। इसको इस्तेमाल करने का सही तरीका ये है, आपने इसके 2 चम्मच दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करने हैं। और 2 चम्मच किस तरह इस्तेमाल करने हैं? 2 चम्मच आपने आधा गिलास नीम गर्म पानी में मिक्स करके अच्छी तरह वो पी लेना है। इससे आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और ये दिन में 3 मरतबा इस्तेमाल करना है। इसको इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर से भी मशवरा लाजमी करना, ताकि आपको डॉक्टर अच्छा गाइड कर सके। उसके बाद ये बच्चों को भी आप दे सकते हैं, लेकिन वो डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक देना है। ऐसे बिल्कुल भी नहीं देना, क्योंकि इसके साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं। तो इसके साइड इफ़ेक्ट क्या है? इसके साइड इफ़ेक्ट आपको मतलब वोमिटिंग हो सकती है, सर दर्द हो सकता है और एलर्जी वगैरह भी हो सकती है, लेकिन बहुत कम होती है। तो ये सिरप आपको मार्केट से इजीली मिल जाएगा। इसके ऊपर लिखा हुआ है बच्चों के लिए, मतलब बालिग जो हैं उनके लिए 1 से 2 चाय के चम्मच, बच्चे के लिए निस्फ से 1 चाय का चम्मच खुराक नीम गर्म मसावी पानी मिलाकर दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करें, या डॉक्टर की हिदायतों का भी इस्तेमाल करें। और इंस्ट्रक्शन जो लिखी हुई हैं, एहतियात लिखी हुई हैं, इस्तेमाल से काबल बोतल को अच्छी तरह हिलाएं। एहतियात जो लिखी है, दर्जा हरारत में तब्दीली सिरप को कसीफ या जमा सकती है, तो दर्जा हरारत भी मेंटेन रखना चाहिए, ठीक है। और इसको मतलब आपने जब खोलने के बाद मैक्सिमम आपने 14 दिन मतलब 2 हफ़्ते इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपने इसको बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि इसके जो ढक्कन है खोलने से वहाँ पे जरासीम जम जाते हैं, जो कि आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं। शुक्रिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।